تفصیلی بات باتیں کرنی ہے اور وہی سوالوں کا جواب بھی دیں گے کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ نیوزی لینڈ کی ٹیم واپس چلے جانے سے پاکستان تنہا ہو جائے گا تو وہ عقل کا اندھا ہے, اور ہمیں تنہا نہیں کیا جا سکتا. اور نیوزی لینڈ والے دن ہی میں نے یہ کہہ دیا تھا کہ یہ لندن کی ٹیم بھی نہیں آئے گی, اور اب جو آسٹریلیا کی ٹیم ہے اس کو بھی ایک فیک جو ہے ای میل مل جائے گی. اور بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان کے 66 کیمپ ہمارے پڑوس میں ختم ہوئے, ادھر صفے ماتم بچھی ہوئی ہے. آپ انڈیا چینل دیکھیں کہ وہ کوئی موقع نہیں چھوڑ رہا ہے, کوئی پروگرام چینل اس طرح ہے کہ جو پاکستان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ شاید ہمارا امیج خراب ہو جائے گا. کرکٹ ہمارا شوق ضرور ہے لیکن مایوسی کفر ہے. ایک وہ دن آئے گا جب دنیا کی ٹیمیں پاکستان آئیں گی, اور اس ٹیم کا, اس ملک کا وزیر اعظم خود ایک وہ ٹیم کا کپتان ہے جس نے ورلڈ کپ جیتا, اور اب کیونکہ اس کو بہت ہوا دے دی گئی ہے. حالانکہ میں تو فواد چودھری صاحب سے آج صبح عرض کر رہا تھا کہ اب اس کھیل کو ختم ہونا چاہیے, اور بھی ہمارے بڑے مسئلے ہیں, لیکن ان کے حکم کی تعمیل پہ میں حاضر ہوں. اور ساری قوم کو ایک پیغام دینا چاہنا تھا, ہم ایک زندہ قوم ہیں, ہمیں تنہا نہیں کیا جا سکتا, ہمیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. آنے والے دن انشاءاللہ پاکستان کے ہیں, اور ہم عمران خان کی قیادت میں اس کو آگے لے کے جائیں گے. اگر اینڈ میں کوئی انٹیریئر پہ سوال ہوا تو میں حاضر ہوں, ورنہ اوور ٹو فواد صاحب. تھینک یو ویری مچ جی. شیخ صاحب, یہ جو ساری ایک جنگ ہے, ظاہر ہے انٹیریئر منسٹری اس کو لیڈ کر رہی ہے, اور ایک یہ جب ہم بات کرتے ہیں ہائبرڈ وار کی یا یہ ففتھ جنریشن میڈیا وارفیئر کی, تو بہت لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ دیکھیں یہ کوئی ضرورت نہیں ہے, فیک نیوز کے اوپر کیا ضرورت ہے اور باقی چیزوں کے اوپر کیا ضرورت ہے. تو یہ جو ابھی میں آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھوں گا, یہ دوبارہ آپ کو ایک صرف ریمائنڈر ہوگا, دوبارہ یاد دہانی ہوگی کہ کیسے پاکستان کے اندر ایک ففتھ جنریشن ہائبرڈ وار اور میڈیا وار کا ہمیں سامنا ہے, اور کیسے فیک نیوز جنریٹ کی جاتی ہیں باقاعدہ ایک بہت بڑے سٹیٹ لیول کے اوپر. یہ نہیں ہے کہ کوئی یہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں جو خود ہی جو ہے وہ سارے معاملات کر رہے ہیں, بہت طاقتور ایجنسیز جو ہیں وہ اس کے پیچھے ہیں, ریاستیں جو ہیں وہ کھیل کھیلتی ہیں, اور اس کے بعد کیسے اس معاملے کو جو ہے وہ آگے بڑھایا جاتا ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا ہم نے ایک پورا منظرنامہ آپ کے سامنے رکھا تھا کہ کس طرح جب تحریک لبیک کی تحریک چل رہی تھی تو کس طرح اس کو ہندوستان سے سپورٹ ملی, اور بہت ٹویٹس کی گئیں, سوشل میڈیا ایک وارفیئر قائم کیا گیا, اور ظاہر ہے کہ وہ جو تحریک لبیک میں یہاں پہ جو لوگ شامل تھے ان کا تو ایک اپنا عقیدے کی بنیاد کے اوپر, احترام کی بنیاد پہ شامل ہوں گے, لیکن ہم کس طرح سے استعمال ہو جاتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا, اس کی ایک مثال وہ تھی. اور آج یہ جو کچھ آپ کے سامنے چیزیں ہیں یہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, یہ ذرا ڈسپلے بھی کر دیجئے ٹی وی کے اوپر بھی تاکہ لوگوں کو ایک نظر بھی آ جائے. نیوزی لینڈ کا دورہ جب کینسل ہو رہا تھا تو اس وقت ایس سی او کا سمٹ جاری تھا, اور وزیر اعظم صاحب جو ہیں ان کی تقریر ہونے والی تھی, اور اس سے تقریباً 15 منٹ پہلے مجھے پاکستان سے یہ میسج گیا کہ پرائم یہ نیوزی لینڈ کی ٹیم جو ہے وہ دورہ کینسل کر رہی ہے. اور چونکہ میں بالکل پی ایم صاحب کے پیچھے بیٹھا تھا تو مجھے یہاں پہ انہوں نے کہا کہ یہ میسج پی ایم تک دے دیں, لیکن میں نے جو سوچا اور ہم نے آپس میں مشورہ کیا, موہت تھے, میں تھا, اور پرائم منسٹر صاحب کا جو پرسنل سٹاف تھا, اور شاہ محمود قریشی صاحب تھے, تو ہم نے آپس میں مشورہ کیا اور ہم نے کہا کہ اس خبر کو ابھی پی ایم کو نہیں دیتے, ان کی تقریر ہو جائے تو پھر ان کو دیتے ہیں تاکہ یہ ان کو ڈسٹریکشن جو ہے وہ نہ آئے. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنی بڑی ایک ڈسٹریکشن تھی پاکستان کے لیے, اور پھر پاکستان کے عوام کے لیے, کہ اتنا پاکستان کا جو وی ور لکنگ فارورڈ ٹو دس ٹور, اور بالکل ایک دن پہلے جو ہے وہ اس ٹور کو اس طریقے سے ختم کیا گیا, اور اس سے بڑا ایک پاکستان کے لوگوں میں ایک غم و غصہ پایا جاتا ہے, اور ابھی تک بھی جو سوشل میڈیا کے اوپر عمومی طور کے اوپر لوگ بہت ناراض ہیں اس دورے کی کینسلیشن سے. یہ کیسے ہوا, اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, کیوں نیوزی لینڈ کی ٹیم اس نتیجے پہ پہنچی کہ انہیں دورہ ختم کر دینا چاہیے,
ये कुछ हकायक जो है वो मैं आपके सामने रखता हूं। 19 अगस्त 2021 वो पहली तारीख है जबकि एक फेक फेसबुक पोस्ट क्रिएट होती है एहसानुल्ला एहसान के नाम से। सो आई विल ट्राई टू मिक्स इंग्लिश एंड उर्दू बोथ बिकॉज आई ऑल्सो वॉन्ट इंटरनेशनल मीडिया भी थोड़ा सा उसको जो है वो देख सके। सो अ फेसबुक पोस्ट वॉज सर्कुलेटेड फ्रॉम अ फेब्रिकेटेड अकाउंट मेड इन द नेम ऑफ एहसानुल्ला एहसान एंड XTTP JUA ऑन सोशल मीडिया आस्किंग न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड एंड गवर्नमेंट नॉट टू सेंड द टीम टू पाकिस्तान एज ISKP हैज प्लान टू टारगेट न्यूजीलैंड टीम। ओके, सो 19 अगस्त 2021 को ये फेसबुक क्रिएट होती है जो कि अभी आपके सामने अगर आपको मैंने दे भी दिया है, ये फेसबुक पोस्ट क्रिएट हुई। मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूं। एहसानुल्ला एहसान के नाम से ये अकाउंट जो है बनाया गया। द न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड एंड द गवर्नमेंट शुड नॉट सेंड देयर क्रिकेट टीम टू पाकिस्तान बिकॉज द सिक्योरिटी सिचुएशन इन पाकिस्तान इज नॉट गुड। एज फार एज आई नो अ ग्लोबल जिहादी ऑर्गेनाइजेशन IS जो दाइश जिसको हम कहते हैं इज लुकिंग फॉर अ बिग टारगेट इन पाकिस्तान। दैट टारगेट कुड बी न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम सो दैट ही कैन अट्रैक्ट द अटेंशन ऑफ द मीडिया एंड टू प्रूव इट्स प्रेजेंस इन पाकिस्तान। I know the jihadi organization IS will be angry with me after this post of mine, but I like cricket and I'm not in favor of attacking the game. I have said what I had to say. Now it is the turn of the New Zealand cricket team and government to think very seriously. Ehsanullah Ehsan, ex-spokesperson for TTP and JUA. So, pehli post jo create hui, wo 19 August 2021 ko Facebook ke upar ye create hui. बड़ी इंटरेस्टिंग इसके बाद इवेंट है। 21 अगस्त 2021 को, सो 21 अगस्त 2021, अभिनंदन मिश्रा है जो ब्यूरो चीफ है संडे गार्डियन के, ये एक इसका हिंदुस्तान का एक अखबार है संडे गार्डियन। उन्होंने एक आर्टिकल पब्लिश किया, न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम मे फेस टेररिस्ट अटैक इन पाकिस्तान। ये उसने जो आर्टिकल क्रिएट किया वो एहसानुल्ला एहसान की इस फेक पोस्ट की बुनियाद के ऊपर ये आर्टिकल जो है वो क्रिएट किया गया। अब ये जो अभिनंदन मिश्रा है जो संडे गार्डियन के ब्यूरो इंडिया के जो ब्यूरो चीफ हैं, इंटरेस्टिंगली इनके बहुत स्ट्रांग लिंक्स जो हैं वो मिलते हैं अमरुल्ला साले से, क्योंकि अफगानिस्तान के फॉर्मर NSA और अमरुल्ला साले के पाकिस्तान के बारे में ख्यालात जो हैं वो आप सब जो है आपको उनका पता है। सो पोस्ट आती है 19 अगस्त को, 21 अगस्त को उसके ऊपर हिंदुस्तान में ये आर्टिकल पोस्ट किया जाता है कि न्यूजीलैंड टीम जो है वो अंडर थ्रेट है। 24 अगस्त आ जाता है, 24 अगस्त 2021 को मार्टिन गप्टिल जो न्यूजीलैंड के आपको पता ही है उनकी जो बेगम है उनको एक ईमेल मिलती है। ईमेल आईडी है tehreek-e-labbaik@protomail.com, tehreek-e-labbaik@protomail.com की एक आईडी से जो मार्टिन गप्टिल है उनकी बेगम को एक ईमेल जनरेट की जाती है और उनको ये थ्रेट किया जाता है कि मार्टिन गप्टिल को पाकिस्तान में कत्ल कर दिया जाएगा। मार्टिन गुप्टिल्स वाइफ रिसीव्स अ थ्रेट ईमेल फ्रॉम tehreek-e-labbaik@protomail.com थ्रेटनिंग टू किल मार्टिन गुप्टिल वाइल ऑन टूर एक्सप्लोइटेशन। इसके ऊपर जब तहकीक हमने की, इन्वेस्टिगेशन की, तो हमें जो है उसके ऊपर कुछ फैक्ट्स मिले। सबसे पहली बात तो यह है कि ये ईमेल जो है ये किसी सोशल मीडिया नेटवर्क से एफिलिएटेड नहीं थी, किसी SMM से इसका कोई ताल्लुक नहीं था। ईमेल अकाउंट वॉज जनरेटेड एट 1:05 AM 24 अगस्त 2021 को। दोबारा जरा मैं बता दूं आपको, ये ईमेल अकाउंट 24 अगस्त 2021 को रात 1:05 के ऊपर क्रिएट किया गया और 11:59 पे सुबह इस ईमेल से ये ईमेल जो मार्टिन गुप्टिल हैं उनकी बीवी को ये ईमेल जो है वो की गई। इंटरेस्टिंगली इस ईमेल अकाउंट से
अब तक सिर्फ एक ही ईमेल जनरेट हुई है और वो ईमेल है जिससे मार्टिन गुप्टिल की जो बेगम है उनको बताया कहा गया कि हम उनको पाकिस्तान में जो है वो कत्ल कर देंगे। अब एक और यहां पे मैं आपको बताऊं, ये जो मेल है ये प्रोटॉन मेल से भेजी गई। बहुत सारे लोग जो कि थोड़ा बहुत मीडिया इससे सोशल मीडिया को और साइबर सिक्योरिटी को समझते हैं उनको पता है कि जो प्रोटॉन मेल है वो सिक्योर सर्विस होती है और उसकी जो डिटेल्स हैं वो इस तरह से अवेलेबल नहीं होती हैं। अब हमने इसको इंटरपोल को रिक्वेस्ट की है कि वो इसमें हमें असिस्ट करे और वो इसमें हमें जो है बताए कि ये ईमेल जो है वो कैसे जनरेट की। अच्छा, अब ये 24 अगस्त 2021 का वाक्य है और इससे पहले मैंने आपको बताया 21 अगस्त 2021 को आर्टिकल आता है, उससे पहले 19 अगस्त को एहसान उल एहसान की एक फेक जो मेल है वो आती है। इन तमाम वाकयात के बावजूद न्यूजीलैंड टीम अपना टूर कैंसिल नहीं करती, वो पाकिस्तान आ जाता है। सो न्यूजीलैंड टीम डिस्पाइट ऑल दीज थ्रेट्स डिड नॉट कैंसिल देयर पाकिस्तान टूर, दे अराइव्ड इन पाकिस्तान और तमाम उनकी जो सिक्योरिटी जिस तरह से हमारे इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने शेख रशीद साहब ने उस तरह की कि इतनी फौजें नहीं होती मुल्कों में जिस किस्म की हमने उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड की। और न्यूजीलैंड की फौज नहीं है जितनी कि हमने अपनी फौज जो है उनकी सिक्योरिटी पे लगाई, उनकी सिक्योरिटी पे लगाई और एक बड़ी भरपूर इंटीरियर मिनिस्ट्री ने और इससे पहले काबीना के अंदर ये डिस्कशन हुई और मैंने बल्कि शेख साहब को कहा कि जितनी आप सिक्योरिटी दे रहे हैं ये तो लोगों को डर लगना शुरू हो जाएगा कि इतनी ज्यादा पूरा शहर हम बांध के रहे हैं। लेकिन शेख साहब ने का मौकफ ये था और जो मैं समझता हूँ एक दुरुस्त मौकफ था, उन्होंने कहा इस वक्त हालात ऐसे हैं कि हमने दिखाना भी है कि हम एक पूरी सिक्योरिटी जो है वो कर रहे हैं और उन्होंने भरपूर सिक्योरिटी जो है वो न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम को दी। अच्छा, सितंबर 11 और 12 को न्यूजीलैंड की टीम जो है न्यूजीलैंड टीम्स अराइव्स इन पाकिस्तान सितंबर 11 एंड 12 और पाकिस्तान में वो आ जाते हैं चार्टर्ड फ्लाइट से, वो आते हैं 2 बजे दोपहर को वो पहुंचते हैं और T20 टीम के जो मेंबर्स हैं वो 12 सितंबर 2021 को पहुंचते हैं। सो मेन टीम जो है वो पहले एक दिन आ जाती है 2 बजे अपने चार्टर पे और जो T20 के हैं वो 12 तारीख को आ जाते हैं। एक डिटेल्ड प्रोग्राम इंटीरियर मिनिस्ट्री जो है वो उनका इशू करती है, इसमें उनका पूरा जो है कि वो होटल से कैसे निकलेंगे, होटल की सिक्योरिटी क्या होगी, एक बहुत डिटेल्ड प्रोटोकॉल जो है, दो हेलीकॉप्टर जो हैं वो इंटीरियर मिनिस्ट्री ने लगाए, बहुत डिटेल्ड प्रोटोकॉल इन्होंने इशू किया और उसके बाद जो प्रैक्टिसिंग सेशंस थे उनका स्केड्यूल जो है वो इशू किया गया। 13 तारीख को न्यूजीलैंड की टीम सरीना से निकली और पूरा इस्लामाबाद से निकली सिक्योर में, 4 बजे ये स्टेडियम में पहुंचे, पाकिस्तान क्रिकेट टीम भी पहुंची और दोनों टीमों ने भरपूर प्रैक्टिस की। अच्छा, अब यहां पे दोबारा जस्ट टू पॉइंट दैट आउट कि जो पिछले आपके थ्रेट्स हैं वो 24 अगस्त के, 21 अगस्त के और 19 अगस्त के वो मौजूद हैं, उनको कोई किसी ने सिक्योरिटी जो न्यूजीलैंड की सिक्योरिटी है उन्होंने हमारी सिक्योरिटी ने सारा उसको देख लिया और कहा कि ये फेक है और वो सारे आ गए। पहली प्रैक्टिस उन्होंने की 13 तारीख को, उन्होंने 4 बजे से लेके 7 बजे तक जो है 7:30 बजे तक जो है वो रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में प्रैक्टिस की, कोई जो थ्रेट अलर्ट है वो रिपोर्ट नहीं हुआ, टीमें वहां से वापस आई। अगले दिन फिर टीम जो है वो वापस न्यूजीलैंड की और पाकिस्तान की टीम स्टेडियम गई, फिर 3 घंटे प्रैक्टिस की इसी प्रोटोकॉल में जो कि इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने जैसा बताया हेलीकॉप्टर सारा कुछ करके, कोई वहां पे इशू नहीं हुआ। अगले दिन जो थी वो छुट्टी की और उसके बाद अगले दिन मैच से एक दिन पहले फिर सारा प्रैक्टिस सेशन हुआ और किसी किस्म का कोई थ्रेट नहीं था, कुछ नहीं था, कोई ऐसी मामला जो है वो नहीं था। अच्छा, 17 सितंबर को न्यूजीलैंड की जो टीम है उन्होंने ये कहा कि उनकी गवर्नमेंट की तरफ से कंसर्न आया है रिपोर्टेड क्रेडिबल थ्रेट और उन्होंने 17 तारीख को जब मैच को जाना था उससे पहले तकरीबन सुबह 10:30 बजे इस ख्वाहिश का इजहार किया 10:30-11 बजे कि हम ये टूर जो है वो कैंसिल कर रहे हैं और
अपनी हुकूमत की हदायत के ऊपर जो है वो हम ये टूर जो है वो कैंसिल कर रहे हैं। ये उसके बाद जो हमारी इंटीरियर की सिक्योरिटी टीम है, हमारी जो पीसीबी के सारे जो लोग हैं, इस्लामाबाद की जो सारी इंतज़ामिया है, वो एजेंसीज, सब लोग उनके पास गए और उनसे ये दरख्वास्त की कि आप वो थ्रेट हमसे शेयर करें कि थ्रेट आखिर आपको मिला क्या है। तो एक्चुअली जो सिक्योरिटी टीम यहां पे न्यूजीलैंड की थी वो भी उतनी ही नाबलद थी थ्रेट से जितने के कोई हमारे लोग थे, क्योंकि थ्रेट यहां पे कोई जनरेट ही नहीं हुआ था। सो उन्होंने वो हमसे कुछ शेयर जो है वो नहीं कर सके और भारत न्यूजीलैंड की टीम। उसके बाद जिस तरह से वज़ीर आज़म साहब की जब तकरीर खत्म हुई वहां पे, उनको हमने ये बताया और साथ ही रमीज राजा साहब की पीसीबी के जो हमारे चेयरमैन हैं और जो बाकी हजरात हैं उनकी ये दरख्वास्त दी कि वो चाहते हैं कि आप न्यूजीलैंड की जो प्राइम मिनिस्टर है उनसे बात करें। वहां से ही पीएम साहब ने बाहर निकल के जो है उनसे बात की। रिसेप्शन भी इतनी अच्छी नहीं थी और लेकिन उन्होंने उनसे ये बात कही कि इस वक्त अगर आप टूर कैंसिल करेंगे तो ये बड़ा पाकिस्तान के जो लोग हैं उसके उनका एक बड़ा गुस्से वाली बात होगी और ये इससे एक तलखी पैदा होगी अवामी सतह के ऊपर। लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर साहिबा थी उन्होंने ये कहा कि उनके पास क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन है कि जो ये न्यूजीलैंड की टीम है उसको जो है वो टारगेट किया जाएगा। बहरहाल वो टूर कैंसिल हो गया, टीम जो है वो चली गई। अब 18 सितंबर 2021 को इंटरपोल वेलिंगटन ने इंटरपोल इस्लामाबाद को एक ईमेल जो है उसका कहा कि ये ईमेल जो है वो मिली है और वो ईमेल मिली हमजा अफरीदी 7899@gmail.com से 6:25 पे न्यूजीलैंड के टाइम के मुताबिक। अब हमने ये जो हमजा अफरीदी की जो पोस्ट है इसको एनालाइज किया, लेकिन इससे पहले मैं आपको ये पढ़ के सुना देता हूं। डियर न्यूजीलैंड क्रिकेटर्स, डियर न्यूजीलैंड क्रिकेट, यू डिड रॉन्ग टू गो टू पाकिस्तान एंड नाउ सी व्हाट हैपन्स टू यू। योर क्रिकेट टीम इज नॉट गोइंग एनीवेयर नाउ। इन एवरी प्लेस द बॉम्ब विल बी प्लेस्ड फ्रॉम होटल टू योर फ्लाइट एंड माई मेंस विल नॉट फॉरगिव यू। They are coming, New Zealand, Pakistan, Zindabad, Allahu Akbar। ये ईमेल जो है ये भेजी गई न्यूजीलैंड की टीम को और ये न्यूजीलैंड के टाइम के मुताबिक 6:25 पर 18 सितंबर 2021 को गई और पाकिस्तान के टाइम के मुताबिक 11:25 पर रात को 17 सितंबर 2021 को दी गई हमजा अफरीदी 7899@gmail.com के नाम से। अच्छा, ये इस ईमेल का भी जरा जायजा अगर आप लेंगे तो ये ईमेल भी जो आईडी क्रिएट हुई, ईमेल आईडी, उस ईमेल आईडी के क्रिएट होने के 15 के बाद ये ईमेल उसी आईडी को यूज करके ये ईमेल जो है वो भेजी गई। ये अब इस ईमेल के ऊपर जब काम किया हमने तो This email was sent from an associated device in India using VPN showing IP address location of Singapore। हिंदुस्तान से की गई VPN लगा के और जो VPN की लोकेशन थी उसको चेंज किया गया टू सिंगापुर। द डिवाइस RMX 1971 Realm used 13,000 email IDs except अच्छा यहां पे थोड़ा सा यह पे मैं बता दूं, ये जो डिवाइस है जिससे ये ईमेल, सबसे पहले दोबारा जस्ट लोगों को जिनको थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो गए होंगे, एक ईमेल आईडी जनरेट की गई हमजा अफरीदी के नाम से, उसके 15 के बाद उसी ईमेल आईडी से ये न्यूजीलैंड की टीम को थ्रेड जनरेट किया गया और ये जो ईमेल आईडी है ये हिंदुस्तान से वीपीएन के जरिए की गई जिसमें लोकेशन बदली गई, सिंगापुर शो किया गया। इंटरेस्टिंगली जिस डिवाइस से ये ईमेल भेजी गई
उस डिवाइस के ऊपर 13 और आईडीज हैं, यानी जिस डिवाइस से ये ईमेल जनरेट हुई हमजा अफरीदी की, उसकी 13 और आईडीज हैं, और वो 13 की 13 जो आईडीज हैं वो हिंदी नामों के ऊपर है, जिसमें ज्यादातर जो 12 ईमेल जो ईमेल्स जो और इस आईडी के साथ अफिलिएटेड हैं वो इंडियन और हिंदी नामों के ऊपर हैं, उनमें फिल्मों के नामों के ऊपर जो है वो ईमेल्स क्रिएट की गई हैं, और तमाम जो ईमेल्स हैं वो एक्चुअली हिंदी फिल्म इंडस्ट्री और दूसरे ड्रामा और म्यूजिक उनके नामों के ऊपर बनाई गई हैं। सिर्फ एक नाम उनमें डिफरेंट डाला गया है, वो है हमजा अफरीदी का नाम, जस्ट टू शो कि ये ईमेल जो है ये पाकिस्तान से जो है वो जनरेट की गई है, और जानबूझ के हमजा अफरीदी का नाम यूज किया गया ताकि इसको वो एक मिल सके कि ये पाकिस्तान में एक जो है वो टेररिस्ट थ्रेट जो है वो मौजूद है। ये जो मोबाइल डिवाइस है ये अगस्त 2019 में इंडिया में लॉन्च की गई, ये डिवाइस का भी हमने जो है वो इसको वो जो देख लिया है, जो मोबाइल सिम है वो 25 सितंबर 2019 को रजिस्टर हुई हिंदुस्तान में, और उसका जो सिंगलर जो यूजर है वो भी आइडेंटिफाइड है। सोशल मीडिया कोरिलेशन एक्सप्लोटेशन रिवील्ड दैट पॉसिबल यूजर ऑफ दिस ईमेल आईडी इज एन इंडियन ओमकर प्रकाश मिश्रा फ्रॉम मुंबई महाराष्ट्र। सो अगेन हियर कम्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग इंडियन लिंक, अनफॉर्चुनेटली दैट द डिवाइस दैट वाज यूज्ड टू सेंड अ थ्रेट टू न्यूजीलैंड टीम एक्चुअली बिलोंग टू इंडिया। द गाइज नेम इज ओम प्रकाश मिश्रा, ही इज फ्रॉम मुंबई महाराष्ट्र, एंड अ फेक आईडी ऑफ हमजा अफरीदी वॉज यूज, हमजा अफरीदी 7899@gmail.com वॉज यूज टू सेंड अ थ्रेट टू न्यूजीलैंड टीम, बट एक्चुअली दिस थ्रेट वॉज सेंट फ्रॉम मुंबई महाराष्ट्र। Timing and text of the threat email suggests that the threat was not the reason for cancellation of the tour, but was issued after the cancellation to malign Pakistan and substantiate the security concern of New Zealand and other touring countries. Basically, कि ये जो threat issue किया गया था हमजा बका, ये तो tour cancel होने के बाद issue किया गया था ना, और इसका मकसद यही था कि पाकिस्तान को उसमें शामिल किया जा सके और इसको जो है वो किया जा सके। इसके जो follow-up actions हुए हैं, अभी इंटीरियर मिनिस्ट्री ने उसके ऊपर एफआईआर जो है वो दर्ज कर दी है इस सारे मामले के ऊपर, एंड नाउ दे हैव रिक्वेस्टेड इंटरपोल फॉर प्रोविजंस ऑफ डिटेल अबाउट दोनों के, जो एक जो तरीके लबैक है protonmail.com है और दूसरा जो ईमेल आईडी हमजा अफरीदी का जो है, इसका दोनों को अब इन्होंने अप्रोच कर रहे हैं इसको इंटरपोल को कि वो इसके ऊपर मजीद तहकीकात एफआईए के साथ जो है वो मिलके करें। सो प्राइमरीली ये जो एक पूरी फॉल्स थ्रेट थी जिसके ऊपर हुआ किया गया, और ये सारा थ्रेट जो है ये इंडिया से जो है वो जनरेट हुआ। यहां पे मैं आपको एक बार और भी ये बता दूं कि वेस्ट इंडीज की क्रिकेट टीम दिसंबर में पाकिस्तान आ रही है, अभी से ही एक थ्रेट वेस्ट इंडीज टीम को इशू कर दिया गया, और वेस्ट इंडीज टीम को जो थ्रेट इशू किया गया है उसकी भी ईमेल आईडी चेक करें, वो है ehsanullahehsan@protonmail.com। एहसानुल्ला एहसान जो है, अब उसके स्पेलिंग जरा आप चेक कर लेंगे तो जो सारे हमारे यहां पे बैठे हुए चूंकि सारे पाकिस्तानी हैं, आप आराम से देख लेंगे कि वो जो एहसानुल्ला एहसान का अगला स्पेलिंग है वो है एहसानुल्ला लिखे उसके बाद लिखा गया है EHSHAN एहसान। आपको अच्छी तरह पता है कि ये किस तरीके से जो सारे इंडियन स्पेलिंग्स हैं वो किस तरह के होते हैं और किस तरह के होते हैं, किस तरह से जो है वो चलता है। सो प्राइमरीली दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट दैट दिस इज नॉट अ कैंपेन अगेंस्ट पाकिस्तान, वी बिलीव दिस इज अ कैंपेन अगेंस्ट इंटरनेशनल क्रिकेट, एंड ICC मस्ट टेक नोटिस ऑफ दैट, इंटरनेशनल बॉडीज मस्ट टेक नोटिस ऑफ दैट। The way things are, it is very apparent that a fake, unfortunate incident and threat was created from India
प्राइमरीली कि वो यहाँ पे जो दौरा है न्यूजीलैंड का उसको वो कैंसिल कराते, और अभी तक हम ये समझते हैं कि जो न्यूजीलैंड की गवर्नमेंट है उसको भी हम ये समझते हैं कि उनको चाहिए कि जो स्पेसिफिक थ्रेट है जो उनको मिला वो हमारे साथ शेयर करें, क्योंकि अगर वो टीम चली भी गई है तो थ्रेट तो मौजूद है ना, तो हमारा राइट है कि हम उस थ्रेट को जो है वो न्यूट्रलाइज कर सकें। ये तो नहीं है कि आप की टीम चली गई है और आप थ्रेट यहाँ पे मौजूद है। सो ये सारी कहानी थी जो आपके सामने रखना मकसूद था। जी मकसूद, आई थिंक दैट जी मतीन, जी जी मतीन ब्रिटिश क्रिकेट टीम ने जब ये कैंसिल कर दिया, तो ये जो इसके ऊपर उन्होंने कोई रीजन दी, कोई इसी किस्म के सिमिलर फैक्ट्स हैं या सिर्फ